क्या चंपू गया कौन बेचता है माँ गाड़ी में? अ? गाड़ी में बेचता है? हाँ केलवा नाश्तो हाँ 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 हाँ। घाला को ना माँ तुम कैसे देखा उसको? कहाँ जा रहा है छोटू? ये आप लोगों ने देखा होगा, वो मेरा भतीजा था और बहुत प्यारा आवाज़ है इसका। और ये मेरा भतीजी है। और हमने पूछा उनको कि पापा कहाँ गया है, तो उन्होंने बोला कि फूफू के यहाँ गया, यानी मेरी सिस्टर के यहाँ। हम दिखाएंगे क्यों गया है। कद्दू कद्दू गया है लेके पहुँचाने के लिए। देख लो, बोल गए।